आपके पास कोई भी एंड्रॉइड स्मार्टफोन है और उस स्मार्टफोन में अगर आपको यहाँ पे डुअल स्पीकर मिल रहा है, पर ये स्पीकर आपका सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा है, एक में साउंड आपको ज़्यादा सुनने को मिल रहा है, एक में कम आ रहा है, या एक स्पीकर आपका काम नहीं कर रहा है, या कोई एप्लीकेशन अगर आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो एक एप्लीकेशन में वॉल्यूम अच्छा मिल रहा है पर दूसरे एप्लीकेशन में क्या होता है कि वॉल्यूम आ ही नहीं रहा है, इस प्रकार का अगर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो 3 ऐसे सेटिंग बताने वाला हूँ जिसको यूज़ करके दोस्तों आप यहाँ पे स्पीकर के प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। और अगर आपका स्पीकर यहाँ पे काम नहीं कर रहा है तो वो स्पीकर दोस्तों आपका यहाँ पे वर्क करना चालू कर देगा। तो इसके लिए सबसे पहले सेटिंग के बारे में बात करें तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो आपको डुअल स्पीकर देखने मिल रहा है, सबसे पहले इसका आपको यहाँ पे वॉल्यूम को देख लेना है कि वो आपका बैलेंस किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है। तो ये करने के लिए आप क्या करें, अपने मोबाइल के सेटिंग वाले ऑप्शन में जाए और सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद नीचे में आप जाइएगा तो आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, देन एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आप देखें तो आपको हीयरिंग का ऑप्शन मिलेगा। हीयरिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको ऑडियो बैलेंस देखने को मिलेगा जो आपको स्पीकर का मिल जाता है। तो इस बैलेंस को दोस्तों आपको क्या करना है, मिडिल में इस प्रकार से सेट कर लेना है। तो यहाँ पे आप मिडिल में इस प्रकार से सेट कर लीजिएगा, या अगर सेट किया रहेगा तो एक बार आपको क्या करना है, इसको दोबारा एडजस्ट कर लेना है। देन उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्पीकर चेक कर लेना है तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे स्पीकर में दोनों आपको जो आवाज है वो सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उसके अलावा अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होता है, एप्लीकेशन में भी प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो इसके लिए आप बैक करें। बैक करने के बाद अब आपको जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन में और इस पे जाने के बाद नीचे में जाइएगा तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा साउंड असिस्टेंट का। इस ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करें और इस पे क्लिक करने में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल एप्स। इसमें क्या होता है कि अगर इस ऑप्शन को आप यहाँ पे ऑन कर लीजिएगा तो सभी एप्लीकेशन में जो साउंड होता है उसका अलग से दोस्तों आपको सेटिंग मिल जाता है, जिससे क्या होता है किसी में वॉल्यूम आपका डाउन सेट किया रहता है, किसी में अप सेट किया रहता है। इससे क्या होता है कि सभी एप्लीकेशन में जो वॉल्यूम है वो सेम सुनने को नहीं मिलता है। तो इसलिए क्या करें, इस ऑप्शन को आपको यहाँ पे बंद कर देना है। साथ में मल्टीपल ऑडियो सोर्स का ऑप्शन मिलेगा, इसको भी बंद करना है और अलाउ स्पीकर साउंड वाले ऑप्शन को बंद कर लेना है, जिससे क्या होगा कि आपको यहाँ पे जो भी स्पीकर का प्रॉब्लम मिल रहा है वो देखने को नहीं मिलेगा। देन उसके बाद आपको तीसरा सेटिंग में अपना स्पीकर को चेक कर लेना है। हो सकता है कि आपका अगर स्पीकर खराब है या कुछ अगर उसमें बग आ गया है सॉफ्टवेयर से, तो दोस्तों उसको आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। तो आप क्या करें, बैक होने के बाद आपको जाना है अबाउट सेट फोन में। अबाउट फोन में जाने के बाद डिटेल इंफॉर्मेशन में आप जाए और यहां पे आपको देख लेना है कि कर्नल वर्जन कहां पे शो हो रहा है। उस ऑप्शन पे आपको 7 से 8 बार टैप करना है। अब जैसे यहां पे टैप कीजिएगा, टैप करने बाद आपको यहां पे नीचे जाना है। तो यहां पे जाने बाद देखिए 2 ऑप्शन मिलेंगे, बॉटम स्पीकर और टॉप स्पीकर। तो बॉटम स्पीकर नीचे का हो गया और टॉप स्पीकर जो हो गया वो ऊपर का देखने मिल रहा है। तो सबसे पहले ये दोनों स्पीकर को आपको यहां पे टेस्ट कर लेना है। इससे क्या होगा कि अगर सॉफ्टवेयर में कोई बग है तो वो फिक्स हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको टेस्ट कर लेता हूं। 1 3 1 तो यहाँ पे 1 3 यहाँ पे बोला, मैंने डाल दिया। देन उसके बाद पास पे आपको क्लिक कर देना है। देन उसके बाद बॉटम स्पीकर आएगा, टॉप स्पीकर 6 1 6। तो इस प्रकार से जो बोल रहा है वो डालने के बाद आपको पास पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये जैसे क्लिक कर दीजिएगा तो ये दोनों पास हो जाएगा और जो आपको स्पीकर में कोई अगर बग आया हुआ है तो वो फिक्स हो जाएगा। देन उसके बाद आप यहाँ पे देखिएगा जो भी आपको स्पीकर का प्रॉब्लम मिल रहा है, वॉल्यूम का प्रॉब्लम देखने मिल रहा है, वो दोस्तों आपका 100% फिक्स हो जाएगा।